आखिर क्या होगा अगर इस दुनिया से ऑक्सीजन गायब हो जाए तो? सबसे पहले आसमान नीला नहीं रहेगा और अचानक से अंधेरा दिखने लगेगा। सूरज की तेज रोशनी से हमारी त्वचा कुछ ही सेकंड में जलने लगेगी, क्योंकि ऑक्सीजन के बिना ओजोन लेयर भी गायब हो जाएगी। तो डरावनी बात, इंसान बेहोश होने लगेगा, क्योंकि सांस लेने के लिए ऑक्सीजन ही नहीं होगी। सिर्फ 5 सेकंड में दुनिया में इतना कुछ बदल सकता है, इसलिए हमारी जिंदगी के लिए ऑक्सीजन कितनी जरूरी है। ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स के लिए फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।